Hello everybody, welcome to my channel Chapter Chat, and today we are going to read a poem The Voice of the Rain by Walt Whitman. So those who are watching the video, please do subscribe my channel. So let's start. This particular poem, it was published in 1885, and Walt Whitman was an American poet who was born on 31st May 1819 and he died on 26th March 1892. So this poem, what is this? The theme of this poem? The theme of this poem is rebirth and continuity. And here the poet is directly talking to the rain. And there he is having a conversation with the rain. So now let's start the poem. And who art thou? So thou is old English. Thou means you. So ये thou जो word है ये old English है. तो पोइट यहाँ बोल रहे हैं, एंड हु आर्ट दाउ सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शावर. सो पोइट हियर ही इज डायरेक्टली आस्किंग अ क्वेश्चन टू द रेन कि हु आर यू, dear soft falling shower, who are you? With strange to tell, give me an answer, as here translated. So here the poet is telling that it is strange, but these soft falling shower, they gave me an answer. तो पोइट यहाँ पे बोलना चाहते हैं ये आपको सुनने में बहुत स्ट्रेंज लग रहा है, बट दीज फॉलिंग शावर्स दे गिव मी एन आंसर, जो पोइट यहाँ पे ट्रांसलेट करके लोगों को बता रहे हैं. आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ. सो आई यहाँ पे कौन है? आई यहाँ पे रेन बोल रहा है. आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ सेड द वॉइस ऑफ द रेन. जो रेन का जो वॉइस था उसने बोला आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ, मैं धरती का गीत हूँ. द सॉफ्ट फॉलिंग शावर्स आंसर्ड. सो हियर रेन कैन नॉट स्पीक. सो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन का यूज़ किया गया है. एज यू नो रेन कैन नॉट स्पीक. सो इटर्नल आई राइज impalpable out of the land and the bottomless sea. Eternal means that is forever. तो यहाँ पे an impalpable means that cannot be touched. तो यहाँ पे रेन बोल रहा है eternal I rise impalpable out of the land and the bottom sea. So रेन यहाँ पे कह रहा है I rise from the land जो and the bottom of the sea. जो रेन जो बारिश जो होती है वो कहाँ से राइज हो रही है? जो पॉन्ड्स होते हैं, जो रिवर्स होते हैं, जो लेक्स होते हैं, उनमें जो पानी होता है. अपवर्ड टू हेवन वेंस वेगली फॉर्म्ड ऑल टुगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम. तो यहाँ पे जो रेन बोल रहा है कि मैं नीचे होता हूँ और मैं आसमान की ओर वो ऊपर जाता है. दैट कैन नॉट बी सीन एंड देन दैट कैन नॉट बी टच्ड. तो यहाँ पे जो रेन है वो अपने इवेपोरेशन प्रोसेस को बोल रहा है. जो समर में जो लेक्स होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, रिवर्स होते हैं, वो कैसे सूख जाते हैं और पानी कहाँ चला जाता है? वो स्काई में चला जाता है. तो यहाँ पे रेन बोल रहा है कि वो इवेपोरेशन प्रोसेस को वो बोल रहा है कि मैं इन सब में तो होता हूँ और मैं ऊपर चला जाता हूँ जब तुम लोग मुझे छू भी नहीं सकते और तुम लोग मुझे देख नहीं सकते. तो रेन यहाँ पे इवेपोरेशन प्रोसेस को वो बोल रहा है कि मैं ऊपर चला जाता हूँ. आई descend means fall. I descend to love the droughts, atomies, dust layer of the droughts. I descend to love the droughts. तो यहाँ पे जो रेन है वो बोल रहा है कि जो वो गिरता है, और वो कहाँ गिरता है? ड्राउट्स, जो एरिया जो ड्राई हो जाता है वहाँ पे. एटमीज, डस्ट लेयर ऑफ द ग्लोब. तो फिर वो जो जितने डस्ट होते हैं अर्थ में, ग्लोब मीन्स हियर रिफर्स टू अर्थ, और जितने प्लेसेस होते हैं वहाँ पे जो डस्ट होता है वहाँ पे वो गिरता है. I fall to quench the thirst of the earth and fill all the layers of the earth with water. और फिर वाटर ये कह रहा है कि मैं ऊपर चला जाता हूँ. इवेपोरेशन प्रोसेस होता है, वो क्लाउड्स में चला जाता है एंड दे फॉर्म देयर, और फिर वो बारिश से वो नीचे गिरता है. एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वेयर सीड्स ओनली लैटिन अनबॉर्न. और फिर बोल रहा है एंड ऑल दैट इन देम. सो विदाउट मी, बारिश के बिना कोई भी सीड्स ग्रो नहीं कर सकता. ऑल द सीड्स दे नीड वाटर टू ग्रो एंड फ्लरिश. तो पानी वही बोल रहा है कि मैं ऊपर आसमान में चला जाता हूँ और वहाँ से फिर धरती में रेन बन के वो गिरता है, और जब तक वो ना गिरे कोई भी सीड्स वो फ्लरिश नहीं कर सकता या फिर वो ग्रो नहीं कर सकता. तो ग्रोथ के लिए पानी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. तो हियर दैट इज़ वाई रेन इज टेलिंग विदाउट मी ऑल द सीड्स आर स्टिल एंड दे कैन नॉट ग्रो विदाउट मी. बारिश के बिना कोई भी सीड्स, कोई भी प्लांट ग्रो नहीं कर सकता. And forever by day and night I give back life to my own origin. So here again rain is telling I give life to all the places where I once evaporated.
तो हियर रेन इज टेलिंग बाय ऑल डे एंड नाइट, वो रात और दिन बरसता है और जिस जगह से वो इवेपोरेट होके ऊपर गया था उन सब जगहों को वो पानी से भर देता है। एवरी रिवर, पॉन्ड, लेक, पिट्स, वटेवर, जहाँ से वो इवेपोरेट होके ऊपर गया था, जहाँ से वो सूख गया था, उन सारी जगहों पे वो पानी भर देता है। I give life to everybody, all the trees, plants, animals, human beings, everybody, and I fill all the places with water and make sure and make pure and beauty it. Then I make all the places beautiful and all the places are filled with water and this makes them glow. Definitely, जब समर सीजन में पानी नहीं होता है तो सारी जगह सूखे पड़े होते हैं, एनिमल्स वो भी, उनको भी पानी चाहिए। ऑल द ह्यूमन बींग्स, एनिमल्स, एवरीबडी, ऑल नीड वाटर टू सर्वाइव। हमारे वाटर इज़ द मेन सोर्स, विदाउट वाटर वी कैन नॉट सर्वाइव, एवरीबडी विल डाई। सो दिस इज़ द यूनिवर्सल ट्रूथ। तो जब पानी, वो समर सीजन के बाद, वो सूखे के बाद जब पानी गिरता है तो सबको एक न्यू लाइफ मिल जाती है। So that is why water is telling when water falls everything glows, सब में एक चमक आ जाती है क्योंकि पानी पी के वो फ्रेश होके ग्लो करने लगते हैं। For song issuing from its birthplace after fulfillment wandering reckoned or unduly with love return. So rain is telling that I am the song of the earth. People listen to, जैसे लोग जैसे होते हैं, वो जो पोइट्स होते हैं उनके पोइट्री को सुनने के बाद, वो पोइट्री सुनते हैं, पोइट्स ने जो पोइट्री लिखी होती है वो सुनने के बाद जो लोग होते हैं वो उनको बहुत अच्छा लगता है और वो पोइट को थैंक यू बोलते हैं। तो ये पोइट के लिए एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड है, जो लोग उनके पोइट्री को पढ़ते हैं, समझते हैं और उनको थैंक यू करते हैं। सो लाइक दैट, तो रेन यहाँ पे बोल रहा है आई एम लाइक दैट, जो लोग मेरे बरसने के बाद पानी पीते हैं और फिर उसके बाद उनको, रेन को थैंक यू बोलते हैं। सो दिस इज़ द एंड ऑफ द पोएम। ये एक छोटा सा पोएम है और जो मेन थीम है इस पोएम का वो है रीबर्थ, जहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि बारिश कैसे इवेपोरेट होता है ऊपर में, समर सीजन में कैसे वो इवेपोरेट होकर ऊपर जाता है, फिर बारिश से वो नीचे गिरती है। सो दिस इज़ द एंड ऑफ द पोएम। आई होप यू लाइक माई पोएम एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।